हेलो नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल उमा ब्लॉग्स में। तो आज का टॉपिक है मौसमी सर्दी खांसी और बुखार से कैसे बचें, इसके कारण लक्षण और घरेलू देखभाल कैसे करनी है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल उमा ब्लॉग्स में। मौसम बदलते ही सर्दी खांसी और बुखार जैसी समस्याएं आम हो जाती हैं। तो हमें खुद को और अपने बच्चों को कैसे इससे बचाना है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सही जानकारी और सावधानी से इनसे बचा जा सकता है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे मौसमी सर्दी खांसी और बुखार के कारण, लक्षण, उपचार और बचाव के आसान तरीके। मौसम बदले चाहे हजार बार, सेहत का रखें हरदम ख्याल। परिभाषा है इसकी, मौसमी सर्दी खांसी और बुखार एक सामान्य वायरल संक्रमण है जो मौसम परिवर्तन के दौरान अधिक फैलता है। यह मुख्य रूप से श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। अब इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है वायरल संक्रमण या मौसम में अचानक बदलाव, कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली या वीक इम्यूनिटी सिस्टम। तो आपने देखा होगा अपने सराउंडिंग में, ऐसे एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपके सराउंडिंग में जो भी लोग रहते हैं उनमें कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कैसा भी मौसम हो, कोई भी स्थिति हो, उन्हें कोई भी उनके हेल्थ पर फर्क नहीं पड़ता है। जबकि कुछ लोगों को जैसे ही मौसम चेंज होता है तो उन्हें सर्दी जुकाम बुखार खांसी शुरू हो जाती है। तो इसका मेन रीजन है कि इम्यूनिटी पावर का वीक होना, संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आना। यदि कोई भी इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति है और हम उसके कांटेक्ट में आते हैं तो वीक इम्यूनिटी पावर की वजह से जो संपर्क में आने वाला व्यक्ति, बच्चा बूढ़ा कोई भी है, वो भी संक्रमित हो जाता है। ठंडी चीजों का अधिक सेवन करना, जैसे फ्रिज में रखा हुआ पानी या सब्जी, कोई भी खाद्य पदार्थ, आइसक्रीम, तो इन चीजों के अधिक सेवन करने से भी सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो जाता है। धूल धुआं और प्रदूषण भी इसका एक मेन कारण है। मजबूत इम्यूनिटी है सबसे बड़ा हथियार, दूर रहेगा संक्रमण हर बार। साइन एंड सिम्टम्स, नाक बहना या बंद होना, और सर्दी खांसी जुकाम में गले में खराश हो जाती है, खांसी आती है, बुखार और सिर दर्द होता है, शरीर में दर्द और कमजोरी रहती है, छींकें आती हैं, थकान महसूस होती है। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन, तो सबसे पहले हम जो जांच करेंगे वो है शारीरिक परीक्षण। टेम्परेचर की जांच करेंगे, ऑक्सीजन सैचुरेशन की जांच करेंगे यदि जरूरत है तो, और कंप्लीट ब्लड काउंट या अन्य जांचें तब कराएंगे जब मामला सीरियस। ट्रीटमेंट एंड होम केयर, उपचार और घरेलू देखभाल। ऐसे मरीज को हम पर्याप्त आराम दे की सलाह देंगे और अधिक मात्रा में पानी पीने के लिए एडवाइस करेंगे। गर्म पेय पदार्थ लेना है, पौष्टिक भोजन करना है और जो भी मेडिसिन लेना है वो डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार ही लेना। जो कोल्ड और कफ है तो इसके लिए स्टीम इनहेलेशन लेना है और नमक के पानी की गरारे करना है, जिससे खराश को कम करने में हेल्प मिलती है। आराम, पानी और सही उपचार, बीमारी होगी जल्दी बाहर। प्रिवेंशन या बचाव, हमें किसी भी बीमारी के पेशेंट को, अपने को भी प्रिवेंट करना है और पेशेंट को भी कोई इन्फेक्शन ना हो, इसके लिए हाथों को बार बार धोना है। पेशेंट की आफ्टर और बिफोर केयर करने के बाद खांसते और छींकते समय मुंह को ढककर रखना है या मास्क लगाना। भीड़ भाड़ वाले जगहों में मास्क पहनना है। संतुलित आहार लेना है और पर्याप्त मात्रा में नींद लेना, नियमित एक्सरसाइज करनी है। साफ सफाई अपनाइए, सर्दी खांसी दूर भगाइए। नर्सिंग मैनेजमेंट, नर्सिंग मैनेजमेंट में हम रोगी को कंफर्टेबल बेड प्रोवाइड करेंगे जिससे वो आराम कर सके, पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ देंगे और बॉडी टेम्परेचर मॉनिटर करेंगे। दवाओं का सही समय पर सेवन को सुनिश्चित करना,
डॉक्टर ने जो भी दवाएं एडवाइस की हैं उसको पेशेंट को सही समय पर सेवन सुनिश्चित करना है, टाइम टू टाइम। संक्रमण नियंत्रण के उपाय अपनाना और हेल्थ एजुकेशन देना। अब हम टॉपिक को कंक्लूड करेंगे। दोस्तों, मौसमी सर्दी, खांसी और बुखार एक आम समस्या है, लेकिन सही देखभाल और सावधानी से इसे आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। यदि लक्षण लंबे समय तक रहें या गंभीर हो जाएं, तो तुरंत डॉक्टर से एडवाइस और संपर्क करना है। इसमें बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतना है। सावधानी ही सुरक्षा है। स्वस्थ जीवन की यही परिभाषा है। तो हमारा जो आज का वीडियो था और जिसका टॉपिक था सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, तो ये आपके सीजनल सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।